तो आज टेस्ट करने वाले हैं इन तीनों बॉम्ब में से सबसे ज्यादा आवाज कौन करेगा। तो उसके लिए हमने ये ले लिया साउंड मीटर। तो सबसे पहले टेस्ट करते हैं बिजली बम को। तो इसको मैंने यहाँ पर रख दिया है एंड ये रहा लाइटर। अब इसको हम लोग जलाते हैं एंड देखते हैं ये कितना आवाज करता है। इसका गया 74.7 डेसिबल। अब बारी है बन बन की। इसका गया 83.1 डेसिबल। ओ भाई साहब, बारी है इस सूतली बम की जो कि काफी ज्यादा खतरनाक आवाज करेगा। इसका है 83.7 डेसिबल। बन का भी इतना ही था, लेकिन सूतली बम बन से ज्यादा आवाज। कुछ समझे दया? हाँ सर, इसका मतलब है इसका मतलब है